कोई हमें भी फॉलो कर लीजिए, कुछ घट तो नहीं जाएगा प्लीज। बेटा वीडियो को स्किप मत करना। अगर यहीं पर कोई लड़की डांस कर रही होती तो बिना कहे तू इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देता। लेकिन आज देखते हैं कितने लोग प्रभु श्री राम जी के लिए इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और कमेंट जय श्री राम लिखते हैं। पर कुछ नहीं ऐसा जो तू नहीं कर सकती। अब कहता है आईना कहते हैं इंडस्ट्री के लोगों से